हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक प्यारे से छोटे से व्लॉग में। एक्चुअल में आज का दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा लक्की है क्योंकि आज हम घर में एक नया मेहमान ऐड करने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के दिन की। हैप्पी न्यू ईयर। ये 2026 का मेरा पहला व्लॉग है और आज का दिन मेरे लिए इसलिए भी खुशी वाला है कि मेरे हस्बैंड अपनी मनपसंद गाड़ी फाइनली आज निकलवा रहे हैं। वो क्या काफ़ी टाइम से सोच रहे थे कब निकलवाएं। उन्होंने फिर आज का दिन ही फाइनल किया कि हम 1 जैन को निकलवाएंगे। तो आज हमें जाना था गाड़ी लेने। यहाँ पे हम किचन में काम कर रहे हैं, तो भाभी आटा लगा रही हैं और मैं लग जाती हूँ सब्ज़ी की तैयारी करने के लिए, क्योंकि खाना वाना बनाना है सबका। बाहर जाने के बाद पता नहीं वहाँ पे कितना क्या टाइम लग जाए, तो घर पे पापा वगैरह हैं वो भूखे रहेंगे, इसलिए फटाफट लग जाते हैं हम काम करने। ये मैं आलू काट रही हूँ और मेरा भाई भी आया हुआ है, तो भाई है ना बच्चों को संभाल रहा है। एक्चुअल में क्या, मेरी भतीजी और मेरी गुड़िया दोनों एक नंबर की शैतान हैं। तो भाई बोला आप लोग काम करो, मैं इनको संभाल लेता हूँ। वो लग रहा है उनको संभालने। फिर हम यहाँ पे दोनों मिलके खाना वगैरह बना के और नाश्ता वगैरह करके हम नहा धो के और निकलने की तैयारी करते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी फिर टाइम लग जाता है बहुत ज़्यादा। तो ये हम रेडी वगैरह होके निकलते हैं। ये पूजा का थाल लिया है। वैसे तो क्या वहाँ पे मंदिर में सब कुछ मिल जाता है, लेकिन मुझे लगा थोड़ा बहुत जो हो सकता है वो तो लेके चलें। तो इसमें मैंने घर से सिंदूर लिया है और पानी। ऐसे बोलते हैं कि गाड़ी वगैरह लेने जाते हैं ना, तो पानी घर का होना चाहिए। तो ये हम आके गाड़ी में बैठते हैं। ये हमारी पुरानी वाली कार है और उसके बाद हम पहुंच जाते हैं शोरूम पे। ये शोरूम की छोटी सी क्लिप है। यहाँ पहुंचते हैं तो मेरे हस्बैंड और मेरे भाई बोल के हंस रहे हैं कि इनको तो फ़ोटो खींचने से मतलब है, बाकी इनको कुछ मतलब नहीं है। तो ये बोलते हैं कि आप लोग एक काम करो, फ़ोटो वगैरह आप अपनी फ़ोटो वोटो खींचते रहो तब तक हम डॉक्यूमेंट्स वगैरह का काम करवा लेते हैं। उसके बाद में हम ये अंदर आते हैं। मुझे लगा ही था कि ये गाड़ी होगी हमारी, क्योंकि ब्लैक एक यही खड़ी है, लेकिन ये पता नहीं था ना कि यही वाली है, इसलिए बस देख के और अंदर चले गए थे चुपचाप से। फिर हम पहुंच जाते हैं ये अंदर। तो यहाँ पे वेटिंग जोन होता है, हर जगह ही होता है शोरूम वगैरह में। तो हम वेटिंग जोन में बैठ जाते हैं और मेरा भाई और मेरे हस्बैंड चले जाते हैं अंदर। कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह की कार्रवाई होती होगी उसको करने के लिए। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे। अब हमें तो खींचनी थी फ़ोटो खूब सारी। तो ये देखो मेरी बच्ची पहले से ही पोज दे रही है कि देखो मामा मेरी ऐसे फ़ोटो क्लिक करो, ऐसे करो। ये मेरी बड़ी गुड़िया है, बहुत ही ज़्यादा समझदार है, इनोसेंट सी। ये दोनों मेरे बच्ची और मेरी भतीजी। ये देखिए इनकी एक और फ़ोटो। हम यहाँ पे बैठ के ये मेरी भाभी, मैं और हम यहाँ पे खूब सारी फ़ोटोज़ खींचते हैं। फिर मेरे हस्बैंड आते हैं कि तुमने गाड़ी देख ली क्या? अब ऐसे क्या अंदर एंट्री करते टाइम देखी थी, लेकिन श्योर नहीं थे ना कि यही गाड़ी है। तो इन्होंने फिर बुला के दिखाया कि देखो ये है, अभी रेडी करेंगे इसको। तो बहुत सारा काम होता है इनका, गाड़ी वगैरह लेते हैं ना, तो ये शोरूम वाले भी बहुत सारे लफड़े होते हैं इनके। कुछ आरटीओ वगैरह का रहता है कि वहाँ से भी कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह कार्रवाई होती है, ऐसा कुछ है। तो ये वो कर रहे होते हैं अपना सीन। बाकी गाड़ी का लुक ये है। फाइनल तो देखो अभी कुछ फ्लावर वगैरह लगा के बोल रहे हैं कि डेकोरेट करके देंगे, है ऐसा कुछ। कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीडियो में मैं पूजा वगैरह सब कुछ शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। जुड़े रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। बाय।